हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हर्ष। मैं टेक्नोलॉजी से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हर मेरे नई वीडियो का अपडेट मिलता रहे। और अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज मैं इस वीडियो में शुरू करने जा रहा हूँ Redmi Note 4A की अनबॉक्सिंग, जिसमें मैं इन हैंड्स लेके आपको बताऊँगा ये फ़ोन कैसा है, कैसी लुक्स है इसकी और कैसे दिखने में ये अच्छा है और इसके स्पेक्स वगैरह। तो चलिए शुरू करते हैं Redmi Note 4A की अनबॉक्सिंग। जैसे अब मैं इसे कट करूँगा, ये देखिए सील है। पहले इसके स्पेक्स रीड कर लेते हैं। ये इसमें 5 इंच का HD डिस्प्ले है, 425 क्वाड कोर प्रोसेसर, 13 MP रेयर कैमरा एंड 5 MP फ्रंट कैमरा, और इसमें 3000 mAh बैटरी है जो कि इनबिल्ट फ़ोन बैटरी ऑप्शन में जाके दिखाता है। और ये देखिए 2GB रैम 16GB इंटरनल। गोल्ड में मैंने ऑर्डर किया था ये प्रोडक्ट अमेज़ॉन से और ये आज ही आया है। ये बाकी आप देख सकते हैं स्पेक्स इसके। इसमें क्या है, एक हैंडसेट है, एक अडेप्टर है, एक 2.0 केबल है, USB, यूज़र गाइड और एक वारंटी कार्ड। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। ये देखिए इसमें निकला है प्यारा सा हैंडसेट। खोलेंगे ये हैंडसेट। आज दोस्तों लेट बहुत हो गया है, इसलिए मैं फ्लैश ऑन करके वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और ये मैनुअल, इसके कुछ सिम कार्ड ट्रे, डुअल सिम, इसे रखते हैं साइड में। फिर इसकी यही यूज़र गाइड वगैरह। पहले हम देखते हैं USB डाटा केबल। ये है 2.0 USB डाटा केबल। इसे मैंने अनलॉक नहीं किया है अभी तक, आप देख सकते हैं। ये रही USB केबल। फिर आती है अडेप्टर की बारी। जैसा कि आप देख सकते हैं अडेप्टर है, आउटपुट है 1 एम्पीयर का। MI का ओरिजिनल अडेप्टर है, Xiaomi अडेप्टर पावर, और इनपुट 240 वोल्ट्स। तो देख सकते हैं। इसके बाद इसमें एक सिम इंजेक्शन टूल। चलिए अब इसको साइड में, मैं इसे पावर ऑन कर रहा हूँ। जैसा कि अभी पावर ऑन हो रहा है, देखिए MI। ये देखिए दोस्तों स्टार्ट हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं स्टार्ट हो गया है। देखिए, तो चलिए मैं आपको क्लोजर लुक देता हूँ इसके। देख सकते हैं आप फोन कितना अच्छा है, स्मूथ। ये देखिए रैम 1GB फ्री। ओके, फिर सेटिंग्स, जैसा कि आप देख सकते हैं सेटिंग्स, डिस्प्ले, साउंड, लॉक स्क्रीन, एडिशनल, अबाउट फोन। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें है एंड्रॉयड वर्जन 6.0 और MIUI 8.14। CPU इसमें 1.40 गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर प्रोसेसर है, रैम 2GB और 16GB इंटरनल मेमोरी है, जिसमें से आपको 8.45GB अवेलेबल मिलेगी। बाकी स्टेटस, कंट्रीब्यूटर्स, ये फ़ोन अप टू डेट है। इस प्राइस रेंज में सबसे अच्छा स्मार्टफोन है, 6000 की प्राइस रेंज में। और इसका लुक भी देख सकते हैं आप।
ये इसका वॉल्यूम बटन है, पावर बटन, एंड हियर 3.5mm जैक ऑडियो एंड IR ब्लास्टर एंड नॉइस रिडक्शन. Now go to now. This is microphone and USB charger port, and this is SIM injection tray. देखिए अभी हम इसे आउट करेंगे. जैसे कि आप देख सकते हैं SIM 1 एंड SIM 2 TF और SIM 2 देख लीजिए आप. तो हम इसे वापस इंसर्ट कर देते हैं. तो ये हैंडसेट है दोस्तों, जिसके बारे में मैं बात करने जा रहा था आपके मेरी सेकंड वीडियो में. और इसमें प्रोटेक्शन Xiaomi अपना रिवील नहीं करता है, इसलिए IR ब्लास्टर क्या है जिससे हम रिमोट की तरह इसे यूज़ कर सकते हैं. इससे हम अपना फ़ोन अपना TV कनेक्ट कर सकते हैं वगैरह एनीथिंग एल्स. तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही. मैं बताना चाहूँगा कि इस प्राइस रेंज में सबसे अच्छा स्मार्टफोन है, जो कि आपको बहुत ही अच्छी सहूलतें प्रोवाइड करता है, जैसे कि 2GB की रैम, 16GB इंटरनल मेमोरी एंड 13.5 कैमरा. IR ब्लास्टर मिल रहा है आपको. तो इस रेट प्राइस 6000 की प्राइस रेंज में सबसे अच्छा स्मार्टफोन माना जा रहा है Xiaomi की तरफ से, और इसकी फ्लैश सेल भी बहुत अच्छी हुई थी. तो आज की वीडियो में इतना ही. बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए.